हो गया जी, लाइव हो गया। हाँ जी, वाहेगुरु जी का खालसा, वाहेगुरु जी की फतेह। अज जिहड़ा बंगाल दे विच बीजेपी की हार हुई है, लगभग पांच स्टेटा च इलैक्शन सी और पंजा स्टेटा दे विचों चार दे विच बीजेपी बड़ी बुरी तरह हारी है। सो ये असीं समझदे हाँ कि जिहड़े किसान अंदोलन की जित हुई है, आम देश दे वर्ग दे सारे लोगों ने, किसानों ने, मजदूरों ने, हर वर्ग ने इस अंदोलन की सपोर्ट की है और देश के अन्नदाता नाल खड़े हुए ने। साडा यह कोई मंशा नहीं सी कि किसी होर राजनीतिक पार्टी को जिताउणा, पर साडी यह मंशा सी कि बीजेपी जिहड़ी सरकार केंद्र दी आ उह इह देश दे अन्नदाता दी गल नहीं सुन रही। इस करके देश का अन्नदाता जिहड़ा है वह वख-वख स्टेटां च गया, प्रचार किया और अज उहदी जित हुई है कि बीजेपी की हार हुई है। बीजेपी नूं हराउणा यह जरूरी सीगा, क्योंकि जिहड़ी तानाशाह सरकार है पांच महीनों तो देश का अन्नदाता अंदोलन च है, सड़क ते बैठा है और उहदी कोई वाह फड़ नहीं रही है सरकार, उहदी कोई सार नहीं लै रही। सो अज वड्डी हार हुई है। जिहड़ा अमित शाह कहिंदा सी कि 200 तों पार जावांगे बंगाल दे विच, अज उह जिहड़ा बिल्कुल बुरी तरह हार रही उहनां दी, उहनां दे कह दिओ मूँह ते करारी चपेड़ पई है। और यह समझना चाहिए बीजेपी नूं कि जे अज देश दे अन्नदाता दी नहीं सुणदे ते इह पूरे भारत दे विचों बीजेपी का पूर्ण सफाया कर देंगे। सो मेरे नाल प्रसिद्ध खिडारी मनजिंदर सिंह ने यह बोलणगे कुछ शब्द, फिर डल्लेवाल साहब ने, सिरसा साहब ने, साडा हरियाणे तों आगू ने नौजवान कुहाड़ साहब ने, सो सारे ये वीर बोलणगे, साडा नेक बाबा है नौजवानों का आगू, ये सारे बोलणगे। सो मैं बेनती करांगा हुण साडे वीर मनजिंदर नूं करां, चलो नेक बाबा तों शुरू कर। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੇਜਰ ਲੀਗ ਕਬੱਡੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦਾ ਵਾਂ ਵੀ ਜੋ ਮੋਦੀ ਦੀ ਹਾਰ ਹੋਈ ਆ ਬਹੁਤ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਵਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਮੋਦੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪ ਘੱਟੋ ਘੱਟ 70 ਰੈਲੀਆਂ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ। 70 ਰੈਲੀਆਂ ਦਾ ਨਤੀਜਾ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲ ਗਿਆ ਵੀ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਲੋਕ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨਾਲ ਮੋਢੇ ਨਾਲ ਮੋਢਾ ਜੋੜ ਕੇ ਖੜ੍ਹੇ ਆ। ਪੰਜਾਂ ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚੋਂ ਜੋ 4 ਸੂਬਿਆਂ ਵਿੱਚ ਹੋਰਨਾਂ ਪਾਰਟੀਆਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਹੋਈ ਆ, ਇਹਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਮੇਜਰ ਲੀਗ ਕਬੱਡੀ ਫੈਡਰੇਸ਼ਨ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬ ਹਰਿਆਣਾ ਦੇ ਸਾਰੇ ਕਬੱਡੀ ਪਲੇਅਰ ਵੱਲੋਂ ਜਾਂ ਆਪਣੇ ਆਗੂ ਆਪਣੇ ਨਾਲ ਨੇ ਸਾਰੇ ਜੋ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਉਮੀਦਵਾਰ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਇਸ ਖੁਸ਼ੀ ਵਿੱਚ ਮੋਦੀ ਦੀ ਹਾਰ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਜਿੱਤ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਲੱਡੂ ਵੰਡਾਂਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਦਲਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਦੇਖੋ, ਅੱਜ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਮਾਹੌਲ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਸਾਡੀਆਂ ਬੀਬੀਆਂ ਬੈਠੀਆਂ ਨੇ ਮੋਰਚੇ 'ਚ, ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਨੌਜਵਾਨ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਚਾਹੇ ਸਾਡੇ ਇੱਕ ਵੱਖਰੀ ਕਿਸਮ ਦੇ ਨੌਜਵਾਨ ਪਲੇਅਰ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਹਰ ਇੱਕ ਦੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਚਾਅ ਹੈ। ਚਾਅ ਕਿਸ ਗੱਲ ਦਾ ਕਿ ਅਸੀਂ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਇੱਕ ਜਿੱਤ ਜਿੱਤੀ ਹੈ, ਮੋਰਚੇ ਨੇ ਸਾਡੇ ਨੇ ਇੱਕ ਜਿੱਤ ਜਿੱਤੀ ਹੈ। ਇਸ ਖੁਸ਼ੀ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਰ ਕਰਨ ਲਈ ਹਰ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੇ ਕਿ ਇੱਥੇ ਲੱਡੂ ਵੰਡਣ ਦਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਬਣਾਇਆ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ। ਪਰ ਮੈਂ ਇੱਕ ਗੱਲ ਇਹ ਕਹਾਂ ਕਿ ਸਰਕਾਰ ਜਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹਿਟਲਰ ਸ਼ਾਹੀ ਰਵੱਈਆ ਅਖਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਸੀ ਨਾ, ਇਹ ਉਹਦੀ ਹਾਰ ਹੈ, ਉਹ ਸੋਚ ਦੀ ਹਾਰ ਹੈ। ਔਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਇਹ ਅੰਦੋਲਨ ਆ ਜਿਹੜਾ, ਜਿਹਨੂੰ ਕਦੇ ਸਰਕਾਰ ਕਹਿੰਦੀ ਸੀ ਨਾ ਮੁੱਠੀ ਭਰ ਲੋਕ ਨੇ, ਇਹਦਾ ਜੀ ਇਕੱਲੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਨੇ, ਇਕੱਲੇ ਹਰਿਆਣੇ ਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਸਿੱਧ ਕਰਤਾ ਇਸ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੇ। ਔਰ ਕੇਰਲ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਦੀ ਖਾਣੀ ਪਈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੋਡੀ ਲਵਾਈ ਹੈ, ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੇ ਲਵਾਈ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਸਵੀਕਾਰਿਆ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ, ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵੋਟਰਾਂ ਦਾ, ਪੰਜ ਸਟੇਟਾਂ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੋਟ ਨਾ ਪਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਚਪੇੜ ਮਾਰੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਸਭ ਦਾ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਵੱਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਅੱਗੇ ਅਸੀਂ ਚੇਤਾਵਨੀ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਜੇ ਸਮਾਂ ਸਰਕਾਰ ਕੋਲ, ਸਮਝ ਜਾਏ ਸਰਕਾਰ, ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਜਿੰਨਾ ਲੰਬਾ ਮੋਰਚਾ ਚੱਲੇਗਾ। ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਵਾਰੀ ਇਹ ਗੱਲ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਗ੍ਰਾਫ, ਬੀਜੇਪੀ ਤਾਂ ਇਹ ਸੋਚ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਅੰਦੋਲਨ ਲੰਬਾ ਖਿੱਚ ਲਾਂਗੇ, ਸ਼ਾਇਦ ਇੰਨੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਰਲੀਆਂ ਲੜ ਲੁੜ ਪੈਣਗੇ, ਨਿਖੜ ਜਾਣਗੇ। ਇਹ ਗੱਲ ਭੁੱਲ ਜੇ ਬੀਜੇਪੀ, ਸਾਡੇ ਅੰਦਰ ਜਿੰਨੀ ਤਿੱਖੀ ਬਹਿਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਦੁਸ਼ਮਣ ਹੈ, ਉਹ ਇਸ ਲਈ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਅਗਲਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ, ਅਗਲਾ ਐਕਸ਼ਨ, ਅਗਲੀ ਵਿਚਾਰ ਕਿੰਨੀ ਸੋਲਿਡ ਢੰਗ ਨਾਲ ਅੱਗੇ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣੀ ਹੈ, ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਬਹਿਸਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਬਹਿਸਾਂ ਦਾ ਗਲਤ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਨਾ ਲਾਵੇ ਸਰਕਾਰ। ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਅਗਰ ਲੰਬਾ ਜਿੰਨਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਏਗੀ
इस आड़ थले के अंदोलन बिखर जाएगा तो बीजेपी समझे कि जिस तरह गिराफ डाउन गया है हौली हौली पूरे भारत के जीरो कर देंगे बीजेपी को। ये जिन्ना मर्जी हम बीजेपी के हाथ च है अंदोलन लंबा ले जाना है उन्होंने हाथ च है। अगर कितने इतने ही इनू विराम दे के समाप्त करना चाहती है तो एको हल रस्ता है कि किसानों के काले कानून जो थोपे गए ने वो वापस लवे और एम एस पी की गरंटी का कानून बनावे ताकि लोग आपो अपने घर जान। और आ जी खुशी है मैं देख के नौजवानों का उत्साह मन तसली होंगी है कि साढ़े नौजवान कितनी भावना ले बैठे से इतने कितनी बड़ी भावना थां थां तो पिछे मैं पता लग्या है कि हरियाणे के नौजवानों ने भी उपराला किया है कि असी भी लड्डू बंडने ने इतने मोर्चे के मतलब लोग अपने आप जो लड्डू बन रहे हैं तो लोग इस मोर्चे के नाल कितना मनो मानसिक तौर पर जुड़ चुके हैं और पूरे देश के अंदर अजे खुशी का माहौल है जोड़ा खुशियां मनाई जा रही हैं इसलिए पूरे देश में असं बधाई देवे और इस मोर्चे की फतेह है फतेह रहेगी और आने वाले समय के जित के सकते। वाहगुरु जी का खालसा वाहगुरु जी की फतेह। अज जो कि पांच सूबे के इलैक्शन होने बाद गिनती शुरू हुई तो उस टाइम से जो नतीजे का रुझान आना शुरू होया तो उस टाइम से ही लोगों के फोन आने शुरू हो गए कि बीजेपी जी हार रही और पंजा सूबों विच्चों चार सूबों चों बीजेपी की हार ये दर्शाती है कि जो संयुक्त मोर्चे वालों दिल्ली के चार सफेरे धरने लाए अते इतों ही चल के वख वख सूबों के संयुक्त मोर्चे के आगुआ वालों जो कि इलैक्शन जिते जिते हो रही सी उत्थे जा के लोगों के नाल गलबात करके उन्होंने समझाया कि यह बीजेपी सरकार मोदी सरकार जो कि ये काले कानून लियाई आ किसानों के विरोधी ये बहुत ही घातक हैं देश के लोगों वास्ते जिस करके इस पार्टी नूं हराउणा जरूरी है। और मैं समझदा हाँ कि यह बहुत वड्डा चार सूबों चों जिथों अज बीजेपी आ रही आ उन्हां लोकां ने मोदी के मूँह दे उत्ते एक तमाचा मारिया और मोदी नूं यह गल समझ लेनी चाहिए आ कि जेकर किसानां दीआं मंगां जिहड़ियां मंगां नूं लै के तिन्ने खेती विरोधी कानून रद्द कराउणे ते एम एस पी कानून के तहत पूरे भारत लागू कराउणी इन्हां मंगां जे ना मनिया जिन्ना संघर्ष लंबा चलेगा उन्ना ही मोदी दीआं जिहड़ियां ने यह डूंघियां कबरां पुट्टियां जाणगियां। अज जिस तरह बीजेपी के घर अज उन्होंने घर च मातम छाया होया पर दूसरे पासे जिहड़े किसान हतैशी देश विदेश दे विच बैठे उन्हां लोकां दे मनां च किन्नियां खुशियां ने उहदा अंदाजा तुसीं इन्हां बच्चों तो जिहड़े कि अज इत्थे मोर्चां दे उत्ते बैठे ने ते ओह लड्डू वंड के अपने खुशी का इजहार कर रहे हैं। इस तरह सानूं अज सवेर तो लैके बाहरों भी फोन आ रहे हैं इत्थे खलोत्या भी हुण प्रेस वालियां दे वक्ख वक्ख थां तों फोन आ रहे हैं। सो अज मोदी नूं इह चीज़ जिहड़ी आ ओह देख लैणी चाहीदी आ ते किसानां दे नाल बैठ के गल करके इन्हां दीआं मंगां प्रवान करके ते इन्हां नूं घरों घर भेजना चाहीदा है नहीं तो आने वाला समा इहदे वास्ते इदों भी घातक होवेगा। वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। हाँ जी वाहिगुरू जी का खालसा वाहिगुरू जी की फतेह। जी ये जी अज मोदी की वैस्ट बंगाल तो तीन होर स्टेटा चो जी हार हुई है जी ये होनी भी चाहिए सी तो मोदी जिहड़ा कह रहा है जी जो सड़कों पर बैठे आ किसान नहीं है जो किसान है वो साढ़े नाल है इस करके हम इस गल का इन्हों पता लग गया कि बाकी जो असली किसान है उन्होंने भी इस गल का रोस आ तो हुण उन्हें चाहिए जी जे अपने वो कानून के आर्डीनेंस है उन्होंने विड्रॉ करे विड्रॉ करके एम एस पी के कानून बना के जोड़ा वेले करके घर भेजे जी। बाकी जथेबंदियां जड़िया साड़िया है जी उन्होंने आप बधाई देना चाहते हैं जी उन्होंने सारिया स्टेटा जाके बहुत ज़्यादा मेहनत की लोगों को जागरूक किया जी तो मेहनत जी उन्होंने हम बारह ही है जी इस गल की सानू बहुत खुशी है जी। अमन कुहार देखिए मैं सिर्फ एक बात कहना चाहता हूँ कि आज बहुत खुशी हो रही है कि जो पैगाम लेके हम गए थे बंगाल में वो हमारा जाना भी वहाँ पे सफल हुआ। 10 तारीख को हमारे बड़े भाई हैं संजीत राय जी और हम लोग जब कलकत्ता में एक बहुत बड़ी रैली हुई थी वहाँ के सोशल एक्टिविस्टों ने की थी मिलजुल के तो हमने वहाँ पे एक ही पैगाम दिया था और आज वो पैगाम सही साबित हुआ और लोगों ने उस पैगाम को समझा भी। वो ये है कि बंगाल के जो किसान हैं उन्होंने ये साबित कर दिया उन्होंने ये संदेश दे दिया कि वो हिंदू सिख ईसाई मुसलमान बाद में है सबसे पहले वो देश के किसान हैं। बीजेपी ने अपना पूरा जोर लगा दिया था बंगाल इलेक्शन में कि बंगाल इलेक्शन हिंदू मुसलमान के मुद्दे पे लड़ा जाए
जबकि किसानों ने पूरा जोर लगा दिया था कि ये बंगाल इलेक्शन किसानों के खेती किसानी के मुद्दे पर होना चाहिए, तो किसानों ने समझा और अपने किसान बनके किसानों के मुद्दे पर वोट डाला, तो आज ये एक नए भारत की शुरुआत हुई है जहां पे देश के जवान किसान नौजवान जाति और धर्म में बट के नहीं बल्कि अपने मुद्दों के आधार पे वोट डालेंगे। ये एक बहुत बड़ी शुरुआत है। जय जवान जय किसान। किधर गया बाबा? चलो पत्रकारां लो जी, हां मुंडे हरे कबड्डी वाले सेवा करते आ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਿੱਠਾ ਕਰਾ ਸਾਰਿਆਂ। ਹੁਣ ਆ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ ਜੀ, ਸਾਰੀ ਮਾਤਾ ਆ ਦਿਓ ਪ੍ਰੈਸ ਵਾਲੇ ਵੀਰਾਂ ਨੂੰ। ਆ ਸਾਡੀਆਂ ਮਾਤਾਵਾਂ ਜੀ, ਮਾਤਾਵਾਂ ਨੂੰ ਦਿਓ ਜੀ ਬੱਟੂ। ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭਾਰੀ ਖੁਸ਼ੀ ਦੀ ਲਹਿਰ ਹੈ। ਵੇਖੋ ਬਹੁਤ ਨਾਮੁਮਕਿਨ ਲੱਗਦਾ ਸੀਗਾ ਬੰਗਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਮਮਤਾ ਦਾ ਇਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਣਾ ਅਤੇ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਹਾਰਨਾ। ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਚੈਲੰਜ ਕਰਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜੇ 200 ਤੋਂ ਘੱਟ ਸੀਟਾਂ 'ਤੇ ਸੀਟਾਂ ਰਹੀਆਂ ਤਾਂ ਮੈਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦਾਂਗਾ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਕਹਾਂਗੇ ਵੀ ਤੁਹਾਡਾ ਅਸਤੀਫਾ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਜਿਹੜਾ ਠੋਕ ਕੇ ਹਿੱਕ ਠੋਕ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਜੇ ਸਾਨੂੰ 200 ਤੋਂ ਘੱਟ ਸੀਟਾਂ ਜਿੱਤੇ ਤਾਂ ਅਸਤੀਫਾ ਦੇ ਦੂੰਗਾ, ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਮੰਗ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਅਮਿਤ ਸ਼ਾਹ ਅਸਤੀਫਾ ਵੀ ਦੇਵੇ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ।